गाइस यहाँ पर है इतना सारा बम और सारे बम जो है वो अलग अलग वैरायटी का है। सारे बम को आज इस गड्ढे में डाल करके फोड़ेंगे और सबका साउंड टेस्ट करेंगे। सबसे पहले में है गाइस यहाँ पर ये छोटा सा पॉप अप, उसके बाद है यहाँ पर इतना सारा बिजली क्रैकर्स, उसके बाद गाइस ये है बुलेट बम। इसका साउंड भी ठीक ठाक सा है, लेकिन फिर गाइस ये है ये वीआईपी बम, इसका साउंड भी बहुत ज्यादा है, लेकिन इससे भी ज्यादा जो साउंड है गाइस वो है इस वीआईपी का। इसका साउंड गाइस बहुत खतरनाक है, लेकिन एक चीज यहाँ पर ऐसा भी है जिसका साउंड गाइस मुझे भी नहीं पता कितना ज्यादा साउंड है, वो है गाइस ये वीआईपी। ये वीआईपी आप देखो कितना बड़ा साइज का मेरे हाथ में लेने के बाद गाइस, लेकिन आज इस वीआईपी को भी फोड़ेंगे इस गड्ढे में डाल करके और देखेंगे गाइस जब ये फटेगा तो क्या धमाका करेगा। इसलिए गाइस आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो। ऑलराइट गाइस, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ये पॉपअप के साथ। अब जलाते हैं बिजली क्रैकर्स को। बिजली क्रैकर्स भी फट चुका, अब डालते हैं ये बुलेट को। गाइस बुलेट भी जल करके खत्म हो गया, जिसका साउंड भी ठीक ठाक सा था, लेकिन अब बारी है ये छोटा वाला वीआईपी का। इसे भी डालते हैं इस गड्ढे के अंदर और जलाते हैं। फाइनली गाइस छोटा वाला वीआईपी भी फट चुका है। अब टाइम आ गया ये बड़ा सा वीआईपी का। अब इसे भी डालते हैं इस गड्ढे के अंदर और अब इसे भी जलाते हैं। लेकिन गाइस आप लोग वीडियो को जल्दी जल्दी से लाइक कर दो, बिना लाइक किए जाना मत। क्या खतरनाक साउंड था गाइस बड़ा वाला वीआईपी का। लेकिन अब जो बड़े से भी बड़े होते हैं वो है गाइस ये वीआईपी को आप देखो कितना बड़ा साइज का है। इसे भी डालते हैं अब गड्ढे के अंदर और जला देते हैं। गाइस ये देखो गड्ढे का क्या हाल हुआ। ये है सुतली जिससे बम बना हुआ था और गड्ढा जो है वो टूट फूट करके बर्बाद हो गया। आप लोग बस जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो।